ये जो गियर स्पॉकेट है इसको लगा देना होगा। तो इसको लगाने के लिए ये देख सकते हो एक साइड लिखा हुआ है, ये देख सकते हो इस एक साइड लिखा हुआ है और एक साइड देखो देख सकते हो कुछ भी नहीं लिखा हुआ था। ये देख सकते हो कुछ भी नहीं लिखा हुआ है। तो जिस साइड लिखा हुआ है वो ऊपर की साइड इसी तरह लगेगा, इसी तरह लगेगा। और ये जो प्लेन साइड है कुछ भी नहीं लिखा हुआ है, ये पीछे की साइड रहेगा इसी तरह। तो लिखा हुआ है वो आगे की तरफ रहेगा। तो मैं इसको इंस्टॉल कर लेता हूँ और इसके बाद चेन को इंस्टॉल करूँगा। तो वीडियो में बने रहो और देखते रहो। तो चेन स्पॉकेट को लगा लिया और उसके बाद ये जो पत्ती है लॉक है इसको उसके ऊपर चढ़ा देना होगा। और उसके बाद नट को टाइट जो 8 mm का नट है उसको टाइट कर देना होगा। तो इसको एडजस्ट करके लगा लेना होगा।